الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بزرگان محترم عزیز دوستوں نوجوان ساتھیوں اور سننے والی عفت ماں مائی اور بہنوں ہر قسم کی تعریف اسی رب ذوالجلال والاکرام کے لیے لائق و زیبا ہے جو قادر مطلق ہے اسی کے کن کے کہنے سے کل ہوا کئی ایک جگہ قرآن مجید میں خاص کر سورہ یاسین میں کہا کہ انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون خدا کا تو معاملہ بس یہ ہے کہ وہ جب کہہ دیتا ہے کسی چیز کو ہو جا تو بس وہ چیز ہو جاتی ہے اور وہی ایک ہے جو کن کہتا ہے تو ہوتا ہے کیونکہ وہ خالق ارض و سما ہے اس کے علاوہ تمام مخلوقات ہیں اور مخلوقات کا دوسرا نام کمزوری ہے توحید کا عقیدہ کائنات کی ہر چیز اسی کے گن گاتی ہے ارض و سما میں کائنات میں اسی کا حکم چلتا ہے وہی موت اور زندگی کا عزت اور زندگی کا مالک ہے رازق ہے لکھوں کار ان گنت لا محدود درود و سلام نازل ہو جیو جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ نے دنیا کو ایک اندھیرے سے نکال کر روشنی میں ڈال دیا بہت تکلیفیں اٹھائی اس کے لیے مخالفتیں ہوئی اور 23 سال تک پیغمبرانہ زندگی میں بہت محنت کی آپ سیرت کی کتابوں میں کہیں ڈھونڈ کر کے دیکھیے آپ کے آرام کرنے کا ٹائم آپ کے کھانے کا ٹائم کہیں نہیں ملے گا ہمارے شیڈول میں سب سے پہلے یہ رہتا ہے کہ ناشتہ کب ہوگا دوپہر کا کھانا کب ہوگا رات کا کب ہوگا کب دوپہر کو سونا ہے کب رات کو سونا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی مسلسل جہاد تھا ہوراٹ تھا بھوکے پیاسے رہے ابو سفیان کا قافلہ ادھر سے گزر رہا بول کے چلو جا کے اسے پکڑیں گے کر کے تو جنگ ہو جاتی ہے تیاری نہیں کچھ نہیں رمضان کا مہینہ ہے لوگ 313 دعا میں پڑ جاتے ہیں آپ کے لیے گاریش لگا دیا جاتا ہے صحابہ کو کہتے ہیں حضور آرام کرو کل جنگ ہے رات بھر دعا کرتے ہیں فرماتے ہیں اے اللہ یہ مٹھی بھر جماعت اگر کل مٹ گئی تو یاد رکھ لے تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا جنگ ہوتی ہے دوسرے دن فیصلہ آ جاتا ہے عصر تک 70 ان کے کٹ جاتے ہیں 14 اسلامی فوج کے لوگ شہید ہو جاتے ہیں وہ ایک فیصلہ کن جنگ تھی اور وہاں سے ہی شروع ہوا پھر اس کے بعد ویری نیکسٹ ایئر جنگ احد ہوتی ہے پھر جنگ احزاب جنگ خندق پتہ نہیں ایسے مسلسل یہاں تک کہ 9 ہجری میں بھی روم نے اٹیک مدینہ پہ کرنے کے ارادے کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں آپ نے ایک فوج بھیجا اسے جنگ موتا بولتے ہیں دیکھیے الفاظ کیا ہیں آپ کے کہا کہ بھی فوج کو کمانڈ بنا سب سے پہلے کس کو زید بن حارثہ کو بنا کہا دیکھیے زید بن حارثہ کمانڈر ان چیف ہوں گے اس فوج کے اگر وہ نہیں رہے
तो अब्दुल्ला बिन रवाह रहेंगे? नहीं, जाफर तैयार रहेंगे। जाफर तैयार जो है कमांडर इन चीफ रहेंगे। अगर वो नहीं रहे तो फिर जैद बिन हारिसा रहेंगे, फिर उसके बाद में आखिर में अबू उबैदा बिन जर्रा रहे। जंग का नतीजा है, सबसे पहले हजरत जाफर तैयार शहीद हो गए। हुजूर ने फरमाया था कि अगर ये नहीं रहे, हजरत अली के भाई जाफर इब्न अबी तालिब, उसके बाद दूसरा जैद बिन हारिसा भी शहीद हो गए, तब आपने बढ़ करके जो झंडा लिया अबू उबैदा बिन जर्राह ने लिया और फतह करके आया और रूम की 2 लाख की फौज जो है मैदान छोड़ करके चली गई। ये 9 हिजरी में होता है, 9 हिजरी, 10वीं हिजरी के अंदर आप इस दुनिया से चले जाते हैं। पूरी जिंदगी मेहनत है, मुसलसल है उस नबी रहमत पर लाखों करोड़ों अनगिनत महदूद दरूसलम। बुजुर्गों, मेरा आज उन्वान आपने देखा होगा व्हाट्सएप में कि सीरतुल नबी का पैगाम क्या है, हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का पैगाम क्या है, मैसेज ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइफ हिस्ट्री। अभी रबीउल अव्वल का महीना चला हुआ है, पता नहीं एक एक महीना हम लोगों ने एक चीज़ बना लिया है, क्या क्या हो रही हैं, बहुत सी खुराफात हो रही हैं, कहीं ईद हुई, कुछ मिलाद हो रही, कुछ मौलूद हो रहा है, पता नहीं नात खानी हो रही है, तकरीरें करने वाले लाखों रुपए ले रहे हैं, नात पढ़ने वाले लाखों रुपए ले रहे हैं, ये कारोबार चल पड़ा है। इतना आसान रहता तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जंग बदर में दांत नहीं टूटते साहब, 14 सहाबा नहीं शहीद होते जंग बदर में। बहरहाल जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमें क्या देती है, जनाब रसूल, इससे पहले मैं आपको बता दूं, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा आ रहे थे मदीने के अंदर, शाम का वक्त था या सुबह का वक्त था, 14-15 सहाबा बैठे कोई डिस्कशन कर रहे थे, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर से आ रहे, देखते ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठो, सलाम अलैकुम, बोले बैठो। जब जनाब रसूलुल्लाह, देखिए नो डाउट दे हैव स्टूड इन द रिस्पेक्ट ऑफ द प्रॉफिट, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिस्पेक्ट में, एहतराम में, इज्जत में वो लोग खड़े हो गए, उन्होंने अपना फ़र्ज अदा किया, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह की चीज़ पसंद नहीं थी, आपके मिशन में नहीं था। आपने क्या फरमाया, ला तकूमु कमा यकूमु अलआजिमु बिमुलूकिहा व अना लस्तु बिमलिकिन इन्नमा रसूल अब्दुल्लाहि व रसूलुहु। कहा क्या है मेरे दोस्तों, मेरे कभी इस तरह आने से तुम एहतराम में ना खड़े हो या करो जैसे दूसरे मुल्कों में बादशाह के सामने लोग खड़े होते हैं, और बादशाह वही चाहते हैं, मैं कोई बादशाह नहीं हूँ, मैं तुम्हीं में का एक आदमी हूँ, लेकिन एक मैसेज और एक रेवोल्यूशनरी पैगाम लेकर आया हूँ, और उसको तुम पालो तो मेरी बहुत बड़ी इज्जत हो जाएगी। मैं जो मिशन लाया हूँ, मैं जो मैसेज लाया हूँ, उसको तुम मानो और उसको इम्प्लीमेंट करो तो मेरी बहुत बड़ी इज्जत है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदाइश और बचपन से लेकर के 40 साल तक इतने मोहतरम थे अरब, पूरे दुनिया अरब में और ख़ासकर मक्का में। आपका नाम मोहम्मद, एक और नाम अहमद था, लोग अहमद या मोहम्मद बोल के नहीं पुकारते थे, जैल अमीन व सादिक बोलते थे। आप इतने अमानतदार थे, द मोस्ट लॉयल, द मोस्ट ऑनेस्ट पर्सन, अमानतदार, दुश्मन को भी भरोसा था आप पर, अल अमीन अस्सादिक, कभी झूठ नहीं बोले आप जिंदगी में। बहुत बड़ी बात बोला मैं आप कोशिश कीजिए कि भाई मैं कल शनिचर के दिन 100 कुर्ते के साथ सुबह से लेकर रात को सो तक एक भी झूठ नहीं बोलूंगा, बोलो ना फोन पे ना कहीं, करके देखिए आप, करके देखिए आप, पूरी जिंदगी झूठ नहीं बोले अस्सादिक। इतने लोकप्रिय और हरदिल अजीज थे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन वही जब आप 40 साल के बाद में एक मैसेज देते हैं तो पूरे लोग दुश्मन हो गए आपके। क्यों दुश्मन हुए? इसलिए कि उनकी बिजनेस पर मार पड़ रहा था। हर एक कह के कारोबार है भाई, आप बारीकी से एनालिसिस करके देखो, कोई भी बहुत मीठे अंदाज से, दीन के अंदाज से, तकद्दस के अंदाज में जो आता है वह कारोबार है, बिजनेस है वो। देखिए आप हमारे मुल्क में तो रेस्पेक्ट ऑफ कास्ट एंड ग्रेड जो भी जो है दीन के नाम पे जो भी, और उसी दीन के नाम पे आज हुकूमतें बन रही, प्रधानमंत्री बन रहा है, प्रेसिडेंट बन रहा है, सब सिर्फ वही लोग भाड़ में जाए, 200 रुपये को लीटर हो जाए पेट्रोल, कोई परवाह नहीं, चलो उसका कोई एक इशू छोड़ दो, ये कारोबार है। अब इसको आप अच्छी तरह समझ गए ना तो वो जहां से मैं आप नहीं आएंगे, आप कहीं चले जाइए
मस्जिद है यहाँ, जूते ला को यहाँ रखी, देखो आप कौन तुम जरा क्या व्रत अंदर जी लगे, कौन क्या नहीं बोलते आप, बात जगह रहती है वहाँ। आप 1 किलोमीटर दूर चप्पल छोड़ना, वो चप्पल वाला 10 रुपये नहीं लेता, अब तो 100 रुपये हो गए बस बस जगह पर चप्पला जतन करने वाले। नारल 100 रुपये का हो गया, फूल 100 रुपये, कारोबार है वो पणत्या के। इससे कई लोग पल रहे, खादिम रहता है, दुआ करने वाला। ये तमाम जो चीज़ें थी अल्लाह के रसूल के ज़माने में भी थी और आपके पहले भी थी। अल्लाह तुल उज्जा का मुजावर था, कोई खादिम था, कोई क्या था, कोई क्या था, चला हुआ था, कोई चौधरी बना हुआ बैठा था, जात पात का अलग मामला था। क्या भाई इन्हें शेख सैयद मुगल पठान के चक्कर में डाला था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में 15 साल तक सोचिए क्या चक्कर है। तो आखिर में रमज़ान के महीने में अल्लाह ने वही उतारी, उसके बाद में आपको बता दिया पूरी दुनिया की तमाम चीज़ें। इसीलिए हाल ही ने कहा, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खे की मियाँ साथ लाया। ये नबी वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला। गार हिरा से जो उतरा, उतर कर हिरा से सुए कौम आया, कौम की तरफ आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। कीमिया किसे कहते मालूम है? कीमिया इज अ केमिस्ट, एक केमिकल, एक रसायन रहता है। वो चीज़ किसी भी मेटल पे डाल दिए तो सोना बन जाता हो। यूनान में था, बाद में ईरान में आया, बसरा वगैरह के अंदर था। तो इसको कीमिया कहते हैं। नुस्खे कीमिया लाया, मतलब लोहे को सोना बनाने का नुस्खा लाया। तुम लोहा थे सोना हो गए, लेकिन आज के ज़माने में तुमको सोने सोना भी है बोले तो लोहा लोहे की कीमत क्या आपकी कीमत। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मैसेज दिया, वो मैसेज तो बहुत है। कुरान मजीद एक मुकम्मल मैसेज है आपका, आपकी पूरी ज़िंदगी एक मैसेज है, आपके लैलो नहार उठना बैठना चलना फिरना बात करना सब मैसेज है। कितना बयान कर, सिर्फ 2 चीज़ों को मैं आज कॉन्सेंट्रेट करता हूँ, एक एजुकेशन और दूसरा अलमैसिर। क्या है अलमैसिर आऊँगा बात। सबसे पहले जो आयत नाजिल हुई जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के पैगाम में क्या है? क्वालिटी एजुकेशन। सबसे पहली आयत जो नाजिल हुई, इक्रा बिस्म रब्बिकल लजी खलक, खलक अल इंसान मिन अलक, इक्रा व रब्बुकल अकरम अल्लजी अल्लमा बिल कलम अल्लमा अल इंसान मा लम यअलम। इसमें टीचिंग एड्स भी बता दिया, पेन का जिक्र आया, तमाम चीज़ें। दुनिया की जितनी भी मजाहिब हैं बोलते हैं, कन्फ्यूस जैन मजहब बोलते हैं, बुद्ध है, ईसाई है, हाँ, और आपके यहूदी है और दूसरे मजहब, उनकी किताबें, उनकी किताब की पहली वर्ष कौन सी है उनको मालूम भी नहीं। अगर आई तो एजुकेशन के बारे में नहीं है, ये कन्फर्म्ड है। इस दिन की सबसे पहली आयत, सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है? एजुकेशन को दे। आज हमारी उम्मत, उम्मत मुस्लिमा पूरी दुनिया में एजुकेशन के अंदर इस कदर पिछड़ी हुई है, इस कदर पिछड़ी हुई है कि उसको इसका इम्पोर्टेंस ख़त्म हो गया। बहुत दूर मत जाइएगा, सिर्फ हमारे बीजापुर ज़िले का सर्वे कर लीजिए, कितने लड़के रात रात भर उड़ाल फिरते रहते, टपोरीगिरी करते रहते हैं, क्या क्या करते हैं, मुंह खा खा के सड़ गया उनका, पता नहीं क्या क्या चीज़ खाते हैं, एक दूसरे को कत्ल करते रहते हैं, जुआ सट्टा खेलते रहते हैं। तो ये तमाम चीज़ें किस लिए आई? एजुकेशन नहीं रहने से। जिस कौम में एजुकेशन है, एजुकेशन इज द लाइट, एजुकेशन इज द पावर, तालीम रोशनी होती है, इंसान को रास्ता दिखाती है। आपको आपको सुबह से शाम तक जो है आप कुछ ऐसे वैसे काम करने के लिए आपके पास एजुकेशन है। और एजुकेशन क्या समझे हैं? सर्टिफिकेट को एजुकेशन समझे, ये गलत बात है। हमारे बदकिस्मती से जितने इदारे हैं उनके सामने कुछ लिखा रहता है, वो इदारों में कॉपी करना बहुत बड़े फख्र की बात है। कॉपी नहीं करे सो लोग भाग मारती रोड में। अब मिसाल तो पर समझो, मैं रूम इन्वेजिलेटर हूँ, एग्जाम चला हुआ, मैं किसी को कॉपी नहीं करने दिया, टाइट करा तो एग्जाम रूम से बाहर आते लिडा खिलाक मारती, वो एक फखर हो हमें मारने वाले ही करो, मारती उसे, हाथा पांव तोड़ती उसे, कई गलत कॉपी की करने लगा है बेबक। ये हमारी तुरह इम्तियाज हो। कॉपी का मतलब समझते हैं आप? बच्चे को रेस में आप छोड़ने से पहले उसके हाथ पांव कट करके छोड़ रहे हैं। जिसके पैर टूट गए हैं वो रेस में चलेगा? आज कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है, चाहे वो रिलीजियस हो चाहे दुनिया का मामला हो, कॉपी शॉर्टकट रास्ते से ले जा रहा है। आज दुनिया में सबसे कम तादाद किसकी है बोलिए? यहूदियों की है।
मुसलमानों के 57 कंट्रीज हैं और सिर्फ हिंदुस्तान में 25 से 30 करोड़ हैं। पूरी दुनिया के यहूदी 1,20,00,000 हैं, कहते 1,20,00,000। और सबसे ज्यादा नोबेल प्राइज यहूदी लिए हैं। बोलिए आप मुझे चैलेंज करके, या नहीं जी मुसलमान लिए, आपने डाटा नहीं दे सकता, सबसे ज्यादा नोबेल प्राइज दिए। चलिए इसकी वजह क्या हुई, वजह यह हो गई कि इन्होंने बहुत हल्के मिली एजुकेशन, मयारी तालीम, एजुकेशन नहीं बोल क्वालिटी एजुकेशन मैं बोल रहा हूँ, सर्टिफिकेट का नाम तालीम नहीं है, सर्टिफिकेट एक कागज है, वो क्वालिटी एजुकेशन होना चाहिए। आप अपने बच्चों को अभी से उनके नाम पे प्लॉट, घर, खेत, ये वो, कार, बंगले बनाकर मत दीजिए, आप उनको तबाही की तरफ ले जा रहे हैं। मैं कहता हूँ मेरी बात है ये, आप अपने बच्चों को आगे खुश देखना चाहते हैं, मैं आप नहीं रहेंगे दुनिया तो भी बच्चे रहना, तो उनको अच्छी तालीम दो, अच्छी क्वालिटी एजुकेशन की, ऊंचे लेवल की यूनिवर्सिटी लेवल की तालीम दो, किसी भी फील्ड में हो, एमए हो, एमएससी हो, बीए हो, बीकॉम हो, एमकॉम हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, आईएएस हो, केएएस हो, चार्टर्ड अकाउंटेंट, कुछ भी हो, तालीम ऊंची रहे, अच्छे संस्कार दीजिए, प्रैक्टिकल बताइए, कहा कि यो बी ए प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल होना चाहिए, रियलिस्टिक होना चाहिए। बस लोग ख्वाब में जीतते रहते, हमारा मामू ऐसा, हमारा भाई ऐसा, रे क्या रहा वो करता सो, ये वक्ती चीजें, इसको परमानेंट लाइफ नहीं है। तालीम दीजिए, भले आप गुजर गए कोई बात नहीं, उसकी तालीम की बुनियाद पर वो अपना घर बना लेगा। तुम्हें सब कुछ याद कर गए तो कल उन्हें बेचता वो तमाम चीजें, बचा भी नहीं रह सकता, इल्म नहीं रहता उसके पास, तो तालीम दीजिए। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मैसेज दिया, ऐसे हालात में जहाँ तालीम पर पाबंदी थी, हिंदुस्तान में तालीम पढ़ने वाले की जबान काटते थे तालुक पकड़ करके, ए तू कहाँ में संस्कृत के बोल बोला कर, बोल को सिर्फ ये संस्कृत का बोलना है, खास कम्युनिटी और पंडितों को पुरोहितों को ही जायज था, दूसरा बोला तो उसकी जीभ काटते थे। यहाँ इसी मुल्क में रोम और यूनान के अंदर भी पाबंदी थी, ऐसे में हुज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जंग बदर के अंदर 70 कैदी आए उनके, तो कहा 400 दिरहम तावान देकर अपने कैदियों को छुड़ा रख जाना। जो लोग नहीं छुड़ा सके उन्होंने कहा कि 10 बच्चों को पढ़ना लिखना सिखाना, मदीने के अंसार के पढ़ना लिखना सिखाना, एजुकेशन को आपने काम किया, फ्री किया, और तालीम में बहुत ताकत है, और तज मुश्किल से आती है, आसानी से नहीं आती है, इट्स नॉट ए ईजी जॉब। आप समझ रहे हैं क्या, गेम में गया जाए गुंडागर्दी कर, कुछ कापी कर को, इधर कर को बीए, कापी कर को बीए तो हुआ, बीएससी हुआ भाई, लेकिन आज जो है नेट का जमाना है, नीट का जमाना है, स्क्रीनिंग का जमाना है, क्या लिखेगा तेरे दिमाग, तू तेरे अंदर नॉलेज नहीं है तो नहीं लिख सकेगा। और कौन है भाई, हर एक मैदान में काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर के अंदर वो लोग हैं, काउंसिल ऑफ आपके चार्टर्ड अकाउंटेंट के अंदर वो लोग हैं, मेडिसिन के अंदर वो लोग हैं, आप क्या कर रहे हैं, ये क्या मजे, ये नहीं हुआ वो क्या, कम्युनल कर दिया, जात पात का कर दिया, नीट वगैरह के अंदर जात पात का नहीं रहता है, आपकी क्वालिटी का एबिलिटी का मामला रहता है। तो मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मैसेज था वो एजुकेशन था, उसको हम भूल गए। दूसरा मैसेज था, और वो मैसेज कुरान मजीद के अंदर सूरे बकरा में भी आया और सूरे माईदा में भी आया। चलिए मैं सूरह माईदा की ही पढ़ देता हूँ। फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू इन्नमल ख़म्रु वल मैसिर वल अंसाब वल अज़लाम रिज्जुम मिन अमली शैतान फजतनिबूहू। आए ईमान वालो, बेशक शराब और मैसिर, अंसाब, अज़लाम ये शैतानी अमल हैं, इनसे बचे रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सूरह बकरा में भी फरमाया, सूरह बकरा में भी सूरह 219 नंबर आयत में भी, कि ये लोग आपको शराब के बारे में, मैसर के बारे में और पूछते हैं, उनसे कहो कि इसमें फ़ायदा कम है नुकसान ज़्यादा है। अब सवाल ये है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का एक और पैगाम, एक तो एजुकेशन और दूसरा मैसर बोला, मैं मैसर किसे कहते हैं सर, इट इज़ एन अरबिक ओरिजिन वर्ड, ये प्योर अरबिक लफ्ज है जिसका रूट वर्ड युसरुन है, युसरुन के माने ईजी, आसानी, इन नमाल उसर युसरा, इन नमाल उसर युसरा बोल को पढ़े, युसर करना बोले तो अद्दीन युसरुन वलैस उसरुन, बोले आप युसर के माने आसान कर, ईजी, तो ये अल मैसर के माने ईजी मनी, ईजी मनी, आसानी से पैसे कमाने के जितने रास्ते वो सबको हराम करार दिए जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
देखो शराब के साथ जोड़ दिया, इन्नमल खम्र, खम्र बोलो तो नशा और चीज, चाहे वो लिक्विड में हो, चाहे इंजेक्शन की शक्ल में हो, चाहे पाउडर की शक्ल में हो, चाहे जो भी हो, ब्राउन शुगर हो या जो भी, जितने भी नशा और चीज़ें हैं उन तमाम को हराम कहा आपने। इन्नमल खम्र वल मैसिर, मैसिर के माने ईजी मनी। ईजी मनी बोलो तो क्या भी, जो हम मेहनत नहीं किए, बगैर मेहनत के वो चीज़ हमारे जेब में आ जाए। मिसाल तौर पर कोई आदमी जा रहा है कहीं, 2000 का नोट पड़ गया, फौरन उठा के जेब में रख लिया, तो ये जुलाब की गोली है वो जेब में आप अंगार रख ले रहे। बोलो किसे तो भी अंगार का है, लकड़ी जले से अंगार का ढेपा पड़े, पट्टी उठा के जेब में रख ले, नहीं रख लेता, ये जेब जल बाहर पड़ती। वैसा चाहिए, 2000 का नोट लेता है, क्या लोग तेरे बेटे का एक्सीडेंट हो, किसी 2 लाख रुपये डालता तू, या नहीं तो तेरे घर में क्या, तू भी एक तरह की बीमारी आती है और भी बहुत सी मुसीबतें आती हैं। वो जुलाब की गोली, जुलाब की गोली थोड़ी रहती है, सुबह में एक बकेट काले जाती हो। जहेज शादी के अंदर आजकल सबसे बड़ा मसला है, दलाला बैठी, ब्रोकरा बैठी हैं और उनके ऑफिस क्या बात क्या डिमांड क्या, एक बहुत बड़ा धंधा हो गया रिश्ता लगाना भी। तो बोलते भाई मेरा हमारा लड़का डॉक्टर है, इंजीनियर है, घर बंधक दो, एक कार दो, वो दो, इजी मनी, हर कोई इजी मनी चाह रहा है। ऑफिस के अंदर बैठा हुआ है साहेब, नमदून फाइल है साहेब, वो सब चर्ची सी अंदर ही, अभी चर्ची सी नोट बराबर मार स्पीड ला दे, अरे बन सब साहेब की बैठा है, वो उनका बोल पा उन्हें एक 2000 रुपये देते, आज फर्क साइन मार्क पड़ते जाग साइन कर लगा, ईजी मनी। लंचा, रिश्वत, धोखा देना, एक प्लॉट दो जन बेचता है, एक खुश भाग होता है, देख पैसा फंसा है, मैं बोरा रख क्या भी मारने इसके अंदर, उसे बेचाऊ और एक लड़को बेचा, लड़ मारते बैठो बैठो, तीन दोपहर कुछ गए ऐसे लोग बेचे, सर तीन दोपहर कुछ गए, किसे धोखा दे रहे हैं आप? तो इसलिए इजी मनी बहुत बड़ी हराम चीज़ है। आज ये मैं कई को टॉपिक लिया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर आज इजी मनी का धंधा हो रहा है और उनके नाम पे इजी मनी। मेहनत नहीं करना चाहते, हर कोई अमीर मालदार बनना चाहता है लेकिन मेहनत नहीं करना चाहता है। हलाल और हराम की तमीज़ उठ गई, तावील करने लगेंगे, ऐसा नहीं वैसा है, वो चलते ये क्या है, सूद नहीं है, सूद सूद देखिए बड्डी व्यवहार कहते हैं उसे। एक आदमी आके मुझे पूछा कि भाई 5000 रुपये दो, मैं बोला एक महीने के बाद 5500 देना, हराम हो और चला हुआ है धड़ल्ले से, बल्कि एक एक दिन का, हफ्ते का, महीने का चला हुआ है। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं ईजी मनी। तो बस दो बातों में कंक्लूड करता हूँ कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लम की सीरत के बेशुमार पैगामात हैं, पूरी ज़िंदगी आपकी और पूरा कुरान पैगाम ही पैगाम है, खाने पीने से लेकर के सोने उठने के आदाब, बिजनेस में, पॉलिटिक्स में, आपके बच्चों को, बीवियों को पालने, माँ बाप को, तमाम है। लेकिन दो मेजर में किया कि एक तो इजी मनी से बचो, दूसरा क्वालिटी एजुकेशन के बारे में आप कोशिश करो। इजी मनी के अंदर सिर्फ जहेज किस नहीं आता, आपको मैं बताऊँ शादी ब्याह रिश्ते के अंदर भी धोखा दे करके कराते हैं, ब्रोकर्स रहते हैं, झूठ क्या तुम्हें बोलते हैं, बोल को रिश्ता तय कराते बात देखिए तुम्हें क्या भी नहीं रहते। जितने भी रास्ते अंदर बाहर जो पत्ते खेलते हैं, क्या बोलते हैं उसे, कुछ ऐसे पत्ते रहते हो वो खेलते हैं या जिद बनते हैं, बैट कहते हैं उसे। अब भाई क्रिकेट में हो या कोई बोलते उन जीतता इन जीतता लगा 10-10 हज़ार, अरे भाई खेल का मतलब ही कोई जीतना कोई हारना है ना, आप उसके बारे में इतना सीरियस क्यों हो रहे हैं? अब मामला ऐसा है कि इसके अंदर ये बहुत बड़ा कारोबार है, पूरी दुनिया में चला हुआ है, पूरी दुनिया में, कौन सा, इजी मनी का, इजी मनी का। लेकिन एक बात मैं बता के अपनी बात खत्म करूँ, जो भी इजी मनी है इन रास्तों से आई हो, चाहे जहेज की शक्ल में हो, रिश्वत की शक्ल में हो, जिद जीतने की शक्ल में हो, मिले सो पैसे हो, खजाना मिला हो आपको और किसी को फंसा के आप लिए, उसमें बरकत नहीं रहती और आपको नहीं लगता, याद रख लो, नहीं लगता, नहीं हो पाता वो। आपके बच्चे तो व्यापक में पैदा होते नहीं, किसी तो लकवा तो मारता है, हाँ नहीं तो धड़ खराब धड़ पैदा होते, काना नहीं सो। बस दो लोगों को देखा मैं इजी मनी में, बहुत बड़े अमीर कबीर करोड़पति हैं, वो पैदा होते ही बच्चों के कानिच नहीं है, मतलब सुना नहीं आ रहा। कान क्या नेमत है मालूम, अगर नहीं सुनाया तो बच्चा बोल भी नहीं सकता, डम एंड डफ बोलते हैं उसे। बच्चे कब बोलते हैं, रिएक्ट करते हैं, हमें जो बोलते देखो, जो बोलते हैं वो सुनते हैं, उन्होंने सुन के वो रिएक्ट करते हैं। मम मम खाएगा क्या कहता, मम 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 कहता बच्चा,
तुम्हारा अब्बा जा रहे थे पढ़ने, अब तो वो रिपीट करते बच्चे कान से सुन करके, तो अब कान ही नहीं रहे बोले तो उसको आवाज़ ही नहीं मालूम है, वो बोल भी नहीं सकता और सुन भी नहीं सकता। कितनी बड़ी नेमत है कान। आज मेरे पास एक व्हाट्सएप में मदद मांगी, हो सके एक बच्चे के कान बाद हो गए थे, उसका डॉक्टर सर्टिफिकेट दिए 11 लाख समथिंग खर्चा करते उसे एक कान को सुने जैसा करने के लिए, एक कान के अंदर सुने जैसा करने के लिए मदद करो बोल के अपील कर रहे हैं। मैं बोले एक कान को हम कब से, आज मेरी उम्र तकरीबन 71 वर्ष है, मैं कब से सुन रहा हूँ, सिर्फ एक कान के सुनने के लिए 11 लाख रुपए उन्हें दे रहा है और वो भी क्या बोल रहा है, 3 महीने तक काम करता बोल रहा है, उसके बाद फिर बंद पड़ती हो, क्या नेमत है साहब। काना हमारे, आंखें हमारे, दांत हमारे, दांत अगर नहीं रहे बोलो तो आपकी हालत क्या होती बोलो, हड्डी कतर सकते हैं, नली खा सकते हैं, ककड़ी खा सकते हैं, सेब खा सकते हैं, मक्के भुट्टा खा सकते हैं, नहीं। अल्लाह ताला की नेमतों को याद करो और इजी मनी के पीछे पड़ेंगे तो ये नेमतें छिन जाएंगी। अल्लाह ताला मुझे और आपको बचाए। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान मजीद व नफअना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुल हलीम।